हाय क्यूटीज। तो अभी सवाना का एनिवर्सरी सेल चल रहा है और पिछले साल की तरह इस बार भी सवाना ने 3 दिन के लिए 1 रुपी वाला सेल लिया था। पहले 2 दिन तो मैंने बहुत ट्राई किया और मेरे हाथ में कुछ भी नहीं लगा। एनीवेज लास्ट डे संडे को मुझे ये मिल गया। मुझे आज रिसीव हुआ। मुझे चाहिए था तो कुछ और ऐसा, मेरे हाथ लग गया कुछ। मैंने अभी तक नहीं खोला, चलो देखते हैं इसमें क्या है। तो ये एकदम छोटू सा है। ऑनेस्टली मुझे इस बार भी नहीं लगा था कि मेरा लक मेरा साथ देगा। अभी मैं इसको स्टाइल तो नहीं करूंगी, पर जब मैं इसको लगाऊंगी तो आई विल शो। चाहिए तो कुछ और ही था, बट एनीवेज